अभी मैं यहाँ यौन करूँगा और हो सकता है तुम भी कर लो। कभी सोचा है कि यौन देखते ही यौन क्यों आ जाता है? ये ऑक्सीजन की कमी नहीं होती और ना ही सिर्फ नींद की वजह से। रीज़न है तुम्हारा ब्रेन। हमारे ब्रेन में मिरर न्यूरॉन्स होते हैं। ये न्यूरॉन्स दूसरों के एक्शन को कॉपी करते हैं। तुमने यौन देखा, ब्रेन बोला मैं भी करूँगा। यौनिंग ज़्यादा स्प्रेड होती है अपनों के बीच में, फैमिली, फ्रेंड्स और क्लासमेट्स, बिकॉज ऑफ एम्पैथी। तो तुम रूड नहीं हो, बस ह्यूमन हो। अब जल्दी से बताओ कमेंट करके यौनिंग आई या नहीं।